अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं सब? ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं 2 दिन के बाद गाड़ी पॉलिश वालिश करा के उसके आज मैं आया हूँ। मैंने कहा चलो एक व्लॉग बना दूँ। चेक करें, गाड़ी बहुत ही मज़ा कर रही है, ज़बरदस्त किस्म। गाड़ी स्टार्ट कर दी है, गाड़ी स्टार्ट हो रही है। ये देखें, अभी फ्रेश कलर की टाकी मारी है इसको। गाइस ये देखें, स्टार्ट की है, आवाज़ भी सही है इंजन की। और पानी देखें मैं कैसे शर गिरा रही हूँ। ये देखें, ये पानी हो गया, पानी गिराया। इंजन चेक करें कैसे ज़बरदस्त किस्म का ना इंजन है। मैं आपको आवाज़ भी चेक करा देता हूँ। आवाज़ ही बहुत ज़बरदस्त किस्म की। वो देखिए पानी और अभी यार